ये नटखट सी ऋषिका की आंखें, इन आंखों में झांक कर कैसे कह दूं कि तेरी शरारत को सिस्टम ने छीन लिया यार। कैसे कह दूं हितांश के मासूम मुस्कान से कि तू बस अब यादों में सिमट कर रह गया। और छोटे से शिवम के घर वालों से आखिर कैसे नजरें मिला लूं? कैसे मान लूं कि अदनान के चंचल चेहरे पर अब मौत का पहरा है? तो क्या चुप रह जाऊं? ऋषिका, हितांश, शिवम और उसैद की बोलती आंखों में देखकर भी मैं चुप रह जाऊं? पर कैसे? तो मैंने तय किया है कि मैं बोलूंगी। मैं बोलूंगी सिर्फ बिना खता के सजा पाने वाले 23 बच्चों के लिए नहीं। मैं बोलूंगी मेरी रेयांशी के लिए। मैं बोलूंगी आपकी आद्या के लिए, अनमय के लिए और अब्दुल्ला के लिए। मैं बोलूंगी मेरे आज के लिए। मैं बोलूंगी आने वाले कल के लिए। मैं बोलूंगी आज देश के हर बच्चे की मां बनकर। और पूछूंगी चीख कर उस सिस्टम से जिस पर जिम्मेदारी है निगरानी की। आज मैं वो हर दरवाजा खटखटाऊंगी जो खतावार है आज के, जिन पर जिम्मेदारी है कल की। अरे मौत चुपके से आई, छिंदवाड़ा से लेकर बैतूल, सीकर और भरतपुर तक 23 जिंदगियां लील कर गई। और इस बार इस मौत का एक नहीं 2 नाम थे। मध्य प्रदेश में कोल्ड्रिफ और राजस्थान में केसेंस फार्मा का एक सिरप जिसे सरकारी अस्पतालों से बच्चों को दिया गया। खांसी जुकाम ठीक करने की एक मामूली सी दवा, डॉक्टर की ओर से प्रिस्क्राइब की गई दवा जिसे डॉक्टर के भरोसे वाली कलम ने लिखा, फार्मासिस्ट ने बेचा और सेहतमंद होने की उम्मीद में घर वालों ने अपने नौनिहालों को पिला दिया। लेकिन दवा में जहर है, ये कैसे पता चला? ये कौन बताता? वो दवा प्रिस्क्राइब करने वाला डॉक्टर, दवा बेचने वाला फार्मासिस्ट या दवा बनाने वाली फार्मा कंपनी? वो क्या जाने, उन्हें क्या पता किसने दवा बनाई? वो क्या जाने कि ये दवा में कितनी मात्रा में पैरासिटामोल है और कितनी मात्रा में डाइथिलीन ग्लाइकॉल है। और वो ये भी नहीं जानते कि डाइथिलीन ग्लाइकॉल कितना खतरनाक है। उनके लिए तो ये एक खांसी ठीक करने की दवा थी जो उनके नौनिहालों को निगल कर ले गई। वो किसे कोसे? उस सिस्टम को या उस चेहरे को जिन्हें चुनकर उन्होंने सिस्टम सही तरीके से चलाने की जिम्मेदारी सौंपी थी? वो भला क्या पहचाने फार्मा कंपनी के उस मालिक को जिसकी कंपनी ने ये जहरीली दवा बनाई? वो क्या जाने? वो तो बस ये जानते हैं कि दवा की जिस बूंद से वो लाडलों का दर्द दूर करना चाहते थे उसके कतरे कतरे में मौत का सामान था जिसे बाजार में खुलेआम बेचा गया। और सारा सिस्टम देखता रह गया। और जब तक मौत का आंकड़ा बड़ा नहीं हो गया तब तक तो वही सिस्टम ये कहकर पर्दादारी करता रहा कि दवा में मौत का सामान नहीं है, मना कर दिया। तो मैं उस सिस्टम को क्यों ना कोसूं जिसके पास भ्रष्टाचार के इस मर्ज का ना तो इलाज है और ना ही उसे रोकने का कोई तरीका, कोई प्लान।